फ्रिज का पानी बहुत ज्यादा कोल्ड होता है, जो आपके थ्रोट को शॉक देता है और डाइजेशन स्लो कर देता है। फूड प्रॉपर्ली ब्रेक नहीं होता। कोल्ड वाटर ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिससे मेटाबॉलिज्म भी स्लो पड़ता है। दूसरी तरफ मटके का पानी नेचुरली कूल होता है, न ज्यादा ठंडा न हार्मफुल। मिट्टी के पोर्स से कूलिंग होती है और पानी हल्का एल्कलाइन बन जाता है, जो एसिडिटी को बैलेंस करता और डाइजेशन स्ट्रांग बनाता है। बहुत ज्यादा ठंडा पानी बॉडी के फैट ब्रेक डाउन प्रोसेस को भी स्लो कर सकता है, मतलब वेट लॉस भी इंपैक्ट होता है। चॉइस आपकी है, इंस्टेंट ठंडक या लॉन्ग टर्म हेल्थ।